दोस्तों ये देखिए हमारे पास आज हायर की टॉप लोड फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। दोस्तों इसका स्पिन ड्रम नहीं चल रहा है, और स्पिन ड्रम न चलने के साथ साथ दोस्तों इसका टॉप पैनल भी टूटा हुआ है। ऊपर से आप देख सकते हैं मेरे हाथ में दूसरा वाला नया पैनल है। तो हम इस पैनल को पुराने वाले पैनल को नए वाले पैनल से रिप्लेस करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये पुराना वाला पैनल टूटा हुआ है और ये इसमें स्क्रू नहीं लग पा रहा है दोस्तों। रही बात ड्रम न चलने की, तो ये ड्रम जब मैंने इसको खोला तो देखा कि इसका जो है स्पिन स्विच जो होता है उसका वायर चूहा काटा हुआ है दोस्तों। तो आइए हम चलते हैं, इसका स्पिन भी सही करते हैं और इसमें दोस्तों नया टॉप पैनल भी लगाते हैं। टॉप पैनल लगाने से पहले दोस्तों सबसे पहले हम इसकी पीसीबी खोलेंगे। पहले हम पीसीबी खोलेंगे स्टेप बाय स्टेप। पीसीबी खोल के दोस्तों हम पीसीबी को साइड में रखेंगे। ये देखिए मैं पीसीबी खोल रहा हूँ। नीचे से दबाओ, नीचे से। नहीं, उसको नीचे से दबाओ ना। ये देखिए दोस्तों इसकी पीसीबी मैंने खोल के निकाल ली है। ये जैक पे होता है, 3 जैक लेफ़्ट साइड में होता है और 3 जैक राइट साइड में होता है। तो आप जैक पकड़ के ऊपर की तरफ खींचेंगे दोस्तों तो ये जैक अपने आप निकल जाएगा। ठीक है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमने अब नया वाला पैनल ले लिया है। इसमें अब जो है इसका सारा सिस्टम हम इंस्टॉल करेंगे दोस्तों। ये वाटर सेंसर पाइप है और ये मेरे इसको हम उधर साइड में रखेंगे अभी फ़िलहाल में। अभी पहले इसका हम जो है डोर स्विच इसमें लगाएंगे। उसके बाद वाटर इनलेट टैप लगाएंगे दोस्तों। उसके बाद ड्रम स्विच लगाएंगे दोस्तों। जिसको चूहा ने काटा था उसको हमने फिर से वापस से जोड़ा है और उसको टेपिंग बढ़िया से करके। ठीक है दोस्तों, आ गया। अब इसका दोस्तों यही है इसका डोर स्विच जिसको हम अभी लगा रहे हैं। दोस्तों ये इसका वाटर इनलेट टैप है जिसको हम अभी इसमें लगाने वाले हैं। लेकिन इसको इसमें लगाने से पहले इसमें थोड़ा सा हम सुलेसन लगाएंगे। अगर सुलेसन नहीं लगाएंगे तो ये प्रेशर पड़ने पे इसका पाइप फेंक सकता है बाहर को। ठीक है दोस्तों, तो सुलेसन लगाना बहुत ज़रूरी है। ये मैंने सुलेसन इसमें लगा दिया।
अब इसका वाटर इनलेट इसमें लगाया जा रहा है दोस्तों। ये देखिए इसका वाटर इनलेट इसमें मैंने लगा दिया है। ये इसका स्पिन ड्रम स्विच है दोस्तों, जो अब इधर लगेगा, इसकी जगह यहाँ पे है। ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे ये जो दो वायर दिख रहा है दोस्तों आप लोगों को, ये जाएगा वाटर इनलेट टैप में। ठीक है दोस्तों, दोनों वायर। तो दोस्तों अब हम इसमें मेन वायर का कनेक्शन करेंगे, जो कि पिछले मशीन के टॉप पैनल में लगा हुआ था दोस्तों। इसमें 3 वायर होता है दोस्तों, एक ग्रीन कलर का, एक रेड कलर का और एक ब्लैक कलर का। तो ग्रीन कलर का अर्थिंग का वायर होता है दोस्तों, रेड कलर वाला मेन वायर होता है दोस्तों लाइट का, और ब्लैक कलर जो है अर्थिंग न्यूट्रल का वायर होता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो इसमें हम बारी बारी से कनेक्शन करेंगे। ये रहा जो है अर्थिंग का वायर, इसको हम टाइट करने के बाद थोड़ा सा प्लायर से भी टाइट करेंगे दोस्तों। इसके बाद अब हम ब्लैक वाला और ब्लू वाला वायर आपस में ज्वाइन करेंगे दोस्तों। ब्लैक वायर मेन वायर में से आया हुआ है, ब्लू वाला मशीन के हार्नेस में से है। ठीक है दोस्तों, और रेड वाला मेन वायर है दोस्तों, रेड वाला रेड में जोड़ेंगे। ठीक है। तो दोस्तों अब हम इसमें पीसीबी का कनेक्शन करेंगे। वाइट कनेक्शन करना इसका बहुत ही आसान है। वाइट वाला वाइट में डालेंगे और ब्लू वाला जैक ब्लू में लगाएंगे और रेड वाला जैक रेड में लगाएंगे दोस्तों। सेम वही सिस्टम नेक्स्ट साइड भी है। ठीक है दोस्तों, वाइट वाला वाइट में, रेड वाला रेड में, ब्लू वाला ब्लू में। दोस्तों हमने जो इसका कनेक्शन किया हुआ था, अब इसको इसके एक पाउच में डाल के इसको बढ़िया से हम लोग टेप मार देंगे, क्योंकि अगर टेप नहीं मारेंगे तो इसमें करंट आने का खतरा बना रहेगा दोस्तों। पानी वानी जाने के बाद अगर ये पाउच लगा के हम इसको बढ़िया से इसमें टेप मार देंगे तो वो भी खतरा दूर हो जाएगा दोस्तों।
दोस्तों इस मशीन का अब टॉप पैनल और स्पिन ड्रम बन के अब तैयार हो चुका है। दोस्तों अभी मशीन चलने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप भी देख सकते हैं इस मशीन में केवल और केवल दो काम रह गया, स्टिकर का और डोर का। ठीक है दोस्तों, तो हम इसको अब बाद में लगाएंगे। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।